बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं पदर मस्तू हाई स्कूल के करीब मौजूद हूँ, जहाँ पे आप डोज़र मशीन देख रहे हैं। और ये पदर मस्तू हाई स्कूल से डक शक्करपड़ियाँ जो रोड है उस पे अब काम शुरू हुआ है, और ये सेकंड लास्ट जो उसका मरहला है उसका आगाज़ हो गया है। गुज़िश्ता 2-2.5 माह के दौरान हमारे बहुत सारे अहबाब जिन्होंने इसमें कंट्रीब्यूट किया, उसकी वजह से इस सड़क की सोलिंग मुकम्मल हुई। उसके साथ साथ जो है उसकी दीवारें मुकम्मल हो चुकी हैं, इसमें कलवर्ट आ चुके हैं, इसका दीगर जो मटेरियल है इस तरह का जो रोड़ी वगैरह है ये सारी तैयार हो चुकी है। और अब डोज़र जो है वो इस वक्त डोज़र मशीन आप देख रहे हैं कि बिल्कुल तैयार है, और अभी इसके इफ्तिताह हुआ है, तो ये यहाँ से इंशाल्लाह आगाज़ हो जाएगा। इसके बाद इस पर तारकोल डालनी है, जिसको हम उर्फ़ आम में लुक कहते हैं। 1.5 किलोमीटर इस लुक के लिए अब मेरी उन अहबाब से गुजारिश होगी कि जो इसमें कंट्रीब्यूट करें। हमें तकरीबन 70 से 72 या 74 जो ड्रम हैं वो इसके लिए रूट होंगे, और उसमें कोई भी साहब जो इसमें ये सारे ड्रम प्रोवाइड कर सके, तो मैं समझता हूँ कि जहाँ से रोज़ाना हज़ारों की तादाद में लोग गुजरेंगे तो उनके लिए अजर व सवाब का बायस है। और अगर कोई इतना नहीं कर सकता तो जो जितना कर सकता है उसमें ज़रूर कंट्रीब्यूट करें, इसलिए कि नेकी का काम है, और 50,000 के लगभग आबादी इससे मुस्तफ़ीद हो रही है। उसके लिए आप लोग आखिरी मरहले में आगे बढ़ें और इस काज में आप ज़रूर तावन करें। इसलिए कि ये टीम जो आप देख रहे हैं मेरे साथ, मोहतरम शौकत साहब की निगरानी में वलायत साहब और हमारे कारी साहब और बाकी लोग ये यहाँ पे इस काम की निगरानी भी कर रहे हैं, और अपना वक्त भी दे रहे हैं, और कोशिश कर रहे हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है ये मुकम्मल। ये हमारे जितने साथी हैं, ये हनीफ साहब समेत ये सारे लोग ये अपना वक्त देते हैं, इसके लिए तड़प मौजूद है। लेकिन बताइए कि क्या इतना बड़ा प्रोजेक्ट जो 1.5 किलोमीटर पक्की रोड, जिसकी सड़क के लिए आप दीवारें भी बनाएं, आप उसके लिए जो है वो सोलिंग भी खुद करवाएं, बाकी उसकी जरूरियात भी पूरी करें, तो आखिर में एक जो तारकोल का मसला है उसमें जो है वो आपकी कंट्रीब्यूशन की जरूरत है। और मुझे उम्मीद है आप लोग जिस तरह से पहले आपने जिस जज्बे का इजहार किया, और जिन्होंने नहीं किया उनके लिए अब मौका है कि आप आगे बढ़ें और इस काज में अपना हिस्सा डालें ताकि इसको मुकम्मल करें। इंशाल्लाह ये मुकम्मल होगा, इसलिए कि आज़ाद कश्मीर के अंदर 78 साल के दौरान हमारी जो हुकूमती निज़ाम है वो इतना बोसीदा, इतना फरसूदा निज़ाम है कि उन्होंने जहाँ पे आबादी है, जहाँ लोगों को फ़ायदा पहुँचता है उसके लिए कोई काम नहीं होता, और जहाँ कोई एक कारकुन या कोई ज़ाती ताल्लुक की बुनियाद पे वहाँ पे 1 किलोमीटर आधा किलोमीटर सड़क जाती है। हमने इस तिलिस्म को तोड़ा है, फैसला किया है कि खुद ये काम करें। लोगों को भी एक मैसेज देंगे कि ये जो हमारा स्ट्रक्चर है आज़ाद कश्मीर के अंदर, इसको ठोकर मारने की ज़रूरत है और आगे बढ़कर खुद काम करने की ज़रूरत है। आप लोग अगर ये हज़म कर लेंगे तो ये हो जाएगा। हमारे इन लोगों ने चंद हफ्ते पहले, आज से 2-2.5 माह पहले इस बात का फैसला किया, और फिर अल्लाह का शुक्र है कि ये सड़क जो है वह अब अपने कंप्लीशन की तरफ जा रही है, और इंशाल्लाह ये कंप्लीट होगी। और इसमें उन लोगों का नाम तारीख का हिस्सा रहेगा जिन लोगों ने इसमें अपना हिस्सा डाला, और उनको अजर सवाब भी यकीनन जो है वो अल्लाह की तरफ से जरूर मिलेगा। इसलिए कि इन्हीं सड़कों पे गरीब लोग चलेंगे, इन्हीं सड़कों पे तलबा और तालिबात जाएंगे, इन्हीं सड़कों पे मरीज अस्पतालों तक जाएंगे। यही वो सड़कें हैं कि जहाँ पे एक आम आदमी की जो मुश्किलात हैं उससे कम होंगी। तो इंशाल्लाह ये सड़क मुकम्मल होगी और उसका अजर सवाब भी आप लोगों को होगा। मैं समझता हूँ मैं उन सारे दोस्तों को जिन्होंने इससे पहले कंट्रीब्यूट किया है, यकीनन आप हमारे माथे का झूमर हैं, और आप लोगों का जो कंट्रीब्यूशन है वो इस नई नस्ल के लिए, आने वाली नस्ल के लिए एक बहुत बड़ा, मैं समझता हूँ कि सदका जारिया है। अल्लाह ताला उसको कबूल करे और इस मिशन को जारी रखने की आप सबको और हम सबको जो तौफीक अता करे। आमीन।